हलो दोस्तों कैसे हो आप लोग उम्मीद करता हो अच्छे होंगे और स्वास्त होंगे आज आपको दिखाता हूँ सिवुडी का इतना अच्छा ब्यूटीफुल पार्क ये बाहर सका नजा रहा है और आभी चलता हूँ अंदर लेके आपको ये देखे अंदर हीराना और स्वाइब करें और अपने दोस्तों में सेर करें ये देखे सामने याभी मैं पांच बजे ओपन हुआ ये पार्क सिवुडी का बहुत ही जबर जस्त पार्क है ये और ये इधर पर पुरा बच्चे लोग खिलने के लिए है और ये श्री उद्धोबाला साहब ठाकरे जी न मतलब कितनो सुंदर ही न जा रहा है पुरा बहुत ही जवर जस्त न जा रहा है यहां का मतलब आओगे ना कभी गुमने फे तो मुलर तो देख खोस हो जाएगा दिल मतलब यहां पर साम को आपने जो भी सब लोग है वाकिंग के लिए आते हैं प्लब दॉड़ने के लिए स साम की टाइम में और यहां देखो बच्चे लोग सब खेल रहे हैं पूरे यह पूरा इदर से अभी अंदर चल के दिखाते हूं यहां पूरा यह गेट टैम में बनाया है पूरा पेंड का जाड़ा लगाया है यह पूरा बहुत ही सो ब्यूटिफुल जवर जस्ट दिखता है यहां का यह दोखो मेरे साथ यह मेरा टेकनीशन है यह भी आया था साथ में और इसको भी लेके आया था मैं यह दोखो मैं अंदर से दिखाता हूं अंदर से बहुत ही जवर जस्ट दिखता है ना जा रहा है यहां का एक नमबर जा ना जा रहा है सो ब्यूटिफुल ना जा बहुत ही सुन्दर स्टैचू यहां पर है जो स्री शत्रपति सिवाजी महाराज का इस टैचू है वीडियो की लाश्ट तक बने रहें वीडियो मिलते हैं वीडियो की लाश्ट में शिवडी का ज्यादातर इलाका उद्योग धंदों से भरा है इसे चटक गुलाबी रंग के प्रवासी फ्लेमिंगो और दूसरे मौसमी पक्षियों की वजह से भी जाना जाता है यह पक्षी यहां के समुद्र किनारे की गीली जमीन से आकरशित होकर आते हैं साथ ही यहां 19-वी सदी का शिवडी क्रिश्चन कब्रिस्तान भी है यहां छोटा गिरजाघर और अंग्रेजों के समय के वास्तुकारों एफ W. Stevens और जॉर्ज विटेट की कब्र हैं पास ही बंदरगाह के ऊपर पहाडी की चोटी पर सत्रहवी सदी में बने शिवडी किले का खंडर है Most of the area of shivari is full of industries. It is also known for its bright pink migratory flamingos and other seasonal birds. These birds come here attracted by the wet land on the seashore. Besides, there is also the 19th century Shavadi Christian Cemetery. There is a small church here and the architects of the British era, F. W. there are the Graves of Stevens and George Wittett. Nearby, on the hilltop above the port, are the ruins of the 17th century Shavadi fort.